मार्केट में। और जैसा कि मैं आज एक और वीडियो लाया हूँ और मैं अपने कुछ प्रोडक्ट उसमें अनबॉक्सिंग करके दिखाऊंगा। और साथ ही साथ सबसे पहले मैं बताना चाहता हूँ कि जिन लोगों ने हमारा यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है, सबसे पहले हमारी इस वीडियो को देखकर वो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें और जितना ज़्यादा हो सके शेयर करें, ताकि आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो दोस्तों, आज के जो हमारे दो लेटेस्ट प्रोडक्ट हैं वो इलेक्ट्रिक केटल है और ये टेम्परेचर बॉटल है। ये दोनों जो प्रोडक्ट हैं वो विंटर में बहुत ज़्यादा यूज होते हैं और बहुत ही ज़्यादा हॉट सेलिंग प्रोडक्ट हैं। अगर आप इसे बेचना चाहें तो आप इसे बेच सकते हैं हमसे लेकर। हम आपको अपना जो रेट होगा वो भी बेच देंगे और साथ ही साथ आपकी जो क्वांटिटी होगी उसका भी ध्यान रखकर आप, अगर आपको कम क्वांटिटी भी चाहिए तो हम आपको कम क्वांटिटी भी प्रोवाइड कराएंगे अपने ऑफिस से। मैं चाहता हूँ कि आप जब भी हमसे प्रोडक्ट लें तो कोशिश करिए कि अच्छी क्वांटिटी में ही है, तभी हम आपको बहुत अच्छा बेस्ट रेट दे पाएंगे। स्टार्ट करते हैं अनबॉक्सिंग अपने प्रोडक्ट के साथ। ये हमारी टेम्परेचर बॉटल है। टेम्परेचर बॉटल को मैं अब अनबॉक्सिंग करके आपको दिखाता हूँ कि इसके अंदर क्या मिलता है आपको। ये एक बॉटल मिलती है जिसे हम टेम्परेचर बॉटल बोलते हैं। इसके अंदर आप ये देख रहे होंगे, ये बॉटल के अंदर जो भी लिक्विड होता है इसके अंदर, चाहे वो हॉट हो या कोल्ड, उसका टेम्परेचर बताता है। और साथ ही साथ इसको जो अगर कोई भी लिक्विड जैसे कि मान लो टी है या वाटर, अगर इसके अंदर आप डालते हो, अगर वो गर्म डालते हो तो वो गर्म रहेगा और ठंडा डालते हो तो ठंडा रहेगा। और साथ ही साथ इसके साथ ये स्टेनर दे रखा है। जो भी आप प्रोडक्ट इसके मतलब जो भी लिक्विड आप इसके अंदर डालोगे तो वो आपको ये स्टेन करके आपको देगा। बताता हूँ, ये 500 ml की होती है। इसके अंदर 4 कलर आते हैं। एक आता है ब्लैक, एक आता है रेड, एक आता है ब्लू और एक होता है व्हाइट। हमारे पास चारों ही अवेलेबल है और 50 पीस का कार्टन आता है इसका। इसके अंदर ये जो आप टेम्परेचर बॉटल देख रहे हो ये फुल मेटल की होती है और इसके अंदर जो कलर होते हैं वो मैट में होते हैं सारे। दूसरा प्रोडक्ट है वो इलेक्ट्रिक केटल है। चलिए अब मैं इसकी अनबॉक्सिंग करके दिखाता हूँ, इसके अंदर बताता हूँ कि क्या क्या मिलेगा और इसका यूज कैसे करते हैं। सबसे ज्यादा हमें एक ये प्लग मिलता है, जो ये केबल है जो ये केटल के साथ अटैच होगी। और इसके साथ एक मैनुअल मिलेगा जिसके अंदर इसके बारे में स्पेसिफिकेशन बताई होगी। और चलिए केटल को खोल के मैं दिखाता हूँ। ये केटल कुछ इस तरीके से होती है। इसको फोल्डेबल केटल भी कहते हैं। फोल्डेबल इसलिए कहा जाता है इसे कि ये आपका अगर इसके अंदर ज़्यादा लिक्विड है, चाहे वो टी है चाहे वाटर है, तो वो आप इस तरीके से इसको यूज़ कर सकते हैं। अगर वो कम बच जाता है तो इसको आप कम भी कर सकते हो। इसके साथ ये आप देख रहे हैं, ये रेड कलर का जो बटन है ये ऑन ऑफ के लिए दे रखा है। और साथ ही साथ ये जो केबल है इसके अंदर इस तरीके से लगेगी। अगर आपका कोई भी चीज़ इसके अंदर ठंडी हो चुकी है तो आप इसको डायरेक्ट दोबारा से आप गर्म कर सकते हैं। तो ये थे हमारे आज के दो प्रोडक्ट। दोस्तों, इस केटल की सबसे खास बात ये है कि ये इजी टू यूज है और इजी टू कैरी है। मतलब आप इसको इजीली आप यूज कर सकते हो और इसको कहीं पर भी ले जा सकते हैं अगर आपको ट्रैवलिंग के अंदर ले जाना है तो। बहुत ही अच्छा केटल है और बहुत ही ज्यादा सेल होने वाला प्रोडक्ट है हमारा। इसके अंदर जो सिलिकॉन यूज हुआ है वो किसी की भी तरह के लिए हार्मफुल नहीं है बॉडी के लिए। आप इसको यूज कर सकते हैं। आप इसके अंदर कोई भी प्रोडक्ट डालिए, चाहे वो वाटर हो, चाहे टी हो, चाहे मिल्क हो, आप इसके अंदर कुछ भी चीज हो आप गर्म कर सकते हैं और आप यूज कर सकते हैं। और आप इसे खरीदिए और बेचिए। और जिन लोगों को मैं सबसे पहले ये बताना चाहता हूँ कि अगर आपको कोई भी प्रोडक्ट हमारे यहाँ से सैंपल के लिए लेना है तो प्लीज हमारे ऑफिस में विजिट करिए। इसका एड्रेस है मैं आपको वीडियो के एंड में अपने डिस्क्रिप्शन में नीचे आपको मेंशन करा दूंगा। जिस भाई को भी हमारे ऑफिस में आना है वो आकर यहाँ पर विजिट कर सकते हैं और अपने प्रोडक्ट खुद खरीद सकते हैं। कि जिन लोगों ने
हमारे टेलीग्राम पेज को ज्वाइन नहीं करा है, सबसे पहले उसे ज्वाइन करें क्योंकि हमारे जो भी प्रोडक्ट की अपडेट होती है, चाहे वो स्टॉक हो, चाहे वो मटेरियल हो, चाहे वो प्रोडक्ट कोई नया आया हो, तो सबसे पहले वो टेलीग्राम पर ही अपडेट होता है। तो प्लीज आप टेलीग्राम को जरूर ज्वाइन करें, जो कि होलसेल मार्केट नाम से ही है। वहीं पर हमारे सारे प्राइजेस और प्रोडक्ट्स अवेलेबल होते हैं। थैंक यू।